हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिकल चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत दोस्तों। आज मैं आपको एक बहुत ही अच्छी और अहम जानकारी देने वाला हूं। कुछ आपको बहुत ही अच्छी चीज़ सिखाने वाला हूं, जैसे आप अपने काम के अंदर जो है एकदम अच्छे तरीके से काम को प्रोफेशनल तरीके से और एक बहुत ही आसानी से जो है कि आप काम को अंजाम दे सकें। काम ये है दोस्तों कि अक्सर ये होता है कि इस तरह की बॉडी में बेरिंग जो है फंस जाता है, जिस तरह से हम निकाल नहीं पाते हैं। कई बार होता है जो बीच का जो घेरा है वो भी टूट जाता है, क्योंकि आजकल जो कंपनियां जो दोस्तों बॉडियाँ बना रही है वो बहुत ही लाइट होती है, एल्युमिनियम की एकदम पतली चद्दर की बनी होती है, बहुत ही लाइट वेट बॉडियाँ जो बनती है। ठीक, तो उसमें अक्सर ये होता है बेरिंग मोटर हीटअप होती है, हीटअप होने के कारण बेरिंग अंदर जो है फंस जाता है, जाम हो जाता है। तो हमें जो है कई बार जो है बेरिंग्स को इनको चेंज करना पड़ता है। तो इन बेरिंग को हम कितनी आसानी से जो है बाहर निकाल सकते हैं, उसी टूल के बारे में आज आपको बताने वाला हूँ। ये जो टूल है मेरे सामने ये रखा हुआ है, ठीक है दोस्तों। इस टूल का यूज़ कैसे किया जाता है उसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में पूरी देने वाला हूँ, तो लास्ट तक बने रहिए, वीडियो को पूरा वॉच कीजिए दोस्तों, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ सके इस तरह का कूलर जो है हम कैसे जो है काम में लें। ठीक है दोस्तों, मैं आपको इस कूलर का जो है यूज बताने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, इसमें जो है अक्सर और भी कई तरह की साइज़ आती हैं, अलग अलग जगहों पर अलग अलग नाप का जो है बेरिंग्स काम में लिया जाता है। जैसे हम अगर यदि कोई कूलर, पंखा, मोटर या वॉशिंग मशीन तक का काम करते हैं, छोटे लेवल का काम करते हैं, तो उसमें जो है अक्सर जो है 6202 और 6201 की अक्सर ज़रूरत पड़ती है, जो कि बहुत ही रनिंग कॉमन बेरिंग्स हैं, जो कि हर लमसम आज के समय लमसम मान के चले दोस्तों 95% पंखों में जो है 6201 और 6202 नंबर का बेरिंग लगना कॉमन बात हो गई है दोस्तों। तो सबसे ज़्यादा यूज होने वाला हमारा यही कूलर है। ठीक दोस्तों, इसी के ताल्लुक से आज आपको मैं बहुत ही अच्छी जानकारी देने वाला, कैसे हम इसका यूज़ करें और कैसे जो है हम इसको जो है बहुत ही आसानी से बिना किसी बॉडी को नुकसान हुए, बिना किसी कस्टमर के कोई नुकसान हुए हम इसको कैसे जो है बाहर निकालो। और एक और दोस्तों मैं आपको गुजारिश करना चाहूँगा, जिस भाइयों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबाना। और वीडियो अगर आपको समझ में आया और पसंद है दोस्तों, वीडियो को भी ज़रूर से ज़रूर लाइक करें। ठीक दोस्तों, मैंने और भी कई तरह से वीडियो अपलोड किए हैं, आप प्ले लिस्ट में जाकर उस वीडियो से फ़ायदा उठा सकते हैं। हो सकता है कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आपको अच्छी लगे या कोई नई जानकारी आपको सीखने को मिले। ठीक है दोस्तों, अब मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लेता हूँ, वीडियो को करता हूँ शुरू, आपको बताता हूँ। ठीक है दोस्तों, अब ये देखिए दोस्तों, मेरे पास एक 6202 नंबर साइज़ का बेरिंग है, जो कि बॉडी के अंदर फिटिंग है। अब इसको कैसे बहुत ही ईजिली से हम बाहर निकालें बिना किसी बॉडी के टूट फूट के। ठीक है दोस्तों, तो सिंपली दोस्तों आपको करना क्या है, मैंने सबसे पहले आपको जो कूलर जो है बाहर निकाल लेना है। बाहर निकालने का मतलब दोस्तों आपको जो है कूलर, देखिए दोस्तों, इसमें इस तरह इस कूलर के जो मैं आपको सबसे पार्ट समझा देता हूँ, इसमें कौन कौन से जो पार्ट्स लगते हैं। देखो जनरली इसके अंदर जो है 1 2 3 4 पार्ट्स होते हैं। ठीक है दोस्तों, ये जो है बेरिंग का, देखो दोस्तों इसके ऊपर लिख रखा भी है कंपनी ने, ये जो आपको शायद नज़र आ रहा होगा, देखिए दोस्तों इसके ऊपर लिखा हो 6201 और 6202। मतलब ये जो है ये दोस्तों बेरिंग की कैप होती है। ठीक है दोस्तों, इसको जो है बेरिंग की कैप बोला जाता है। ये जो है जो ये सपोर्ट पत्ती है, जो कि दो के अंदर एक ये सपोर्ट होता है। ठीक है दोस्तों, जिसको पकड़ के हम इसको घुमाते हैं। और मेन फंक्शन दोस्तों इसका होता है, ये एक तरह का बोल्ट है। ठीक है दोस्तों, जिसको जो है बीच की साइड से 2 हिस्सों में इसको अलग अलग डिवाइड कर दिया है। ठीक है, और ये चाकी है जिसके ऊपर एक ही हैंडल को जो है वेल्ड किया हुआ है। ये इसके टोटल 4 कंपोनेंट होते हैं। अब इसके अंदर इसको कैसे यूज़ किया था वो आपको बता रहा हूँ। ठीक है सिंपली दोस्तों, देखिए ये एक कैप है जिसके अंदर जो है बेरिंग जो है इस तरह से अंदर की तरफ फिटिंग होता है। हमें सिंपल दोस्तों करना क्या है, आपको सबसे पहले ये जो किनारी होती है बाहर की, जो बेरिंग की आउटर फेस होती है, उसको आपको इस तरह से अंदर रख देना है। ठीक, तो इसको आपको इस तरह से अंदर रख देना है। और आपको जो हॉल होता है, ठीक, तो इसका जो हॉल होता है उसके अंदर आपको जो है उसके अंदर जो सिंपली आपको सामने रखना है। जो भी साइज़ का हम बेरिंग निकालने जा रहे हैं उस तरफ का मुंह जो है हमें अंदर फंसाना है। वो कैसे, देखो ये जो बड़ी साइज़ है दोस्तों 6202 नंबर की साइज़ है, और ये छोटी साइज़ जो 6201 की जो है साइज़ है। ठीक दोस्तों, अगर हम 6202 का बेरिंग निकाल रहे हैं तो इसके अंदर हमें 6202 की साइज़ का जो है अंदर मुँह डालना है। ये देखो दोस्तों, ये डालने के बाद दोस्तों आपको एक बार आपको सर समझने की देरी है, उसके बाद आप आसानी से बिना आँख देखे ही, बिना किसी परेशानी के कर लेंगे। देखो हमारा सरफेस जो है बाहर की तरफ आ गया है। दोस्तों अब ये आसानी इस तरह से बाहर आ रहा है और अंदर जा रहा है। अब इसको जो अंदर फंसाने के लिए हमें सिंपल ये जो पत्ती है दोस्तों, इसको जो बीच से गैप खोलना है और ये पत्ती जो है हमें बीच में डालनी है इस तरह से। ये देखिए दोस्तों,
पत्ती जो है आपको पूरा यहाँ तक ऊपर सरफेस तक टच कर देना है, या जहाँ तक इसकी साइज़ हो, जहाँ तक बॉडी सरफेस पर टच हो वहाँ तक आपको उसको पत्ती को लगाना है। ठीक है दोस्तों। अब सिंपल दोस्तों, अब मैं जैसे मैंने पत्ती को लगाया तो ये देखिए ये इस ऊपर की ओर नहीं आ पा रहा है, ये फंस चुका है। कैसे फंसा? क्योंकि ये बोल्ट जो है अंदर जाके फूल गया है, इसका मुंह चौड़ा हो गया है। चौड़ा होने के कारण दोस्तों ये जो है इसकी सरफेस में टच हो गया है। वो अब निकलने जैसे ही बेरिंग बाहर निकलेगा तो मैं आपको दोस्तों बताऊंगा ये किस तरह से अंदर फंसता है इस तरह। ठीक है दोस्तों। ये करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ये पत्ती के अंदर एक हॉल दे रखा है। ये देखिए दोस्तों, ये हॉल जो है आपको वापस इस हॉल के सामने लाना है इस तरह से। उसके बाद दोस्तों आपको ये जो पिन है, ये हैंडल वाली पिन है, वो आपको सिंपली इसके अंदर लगा देनी है। इस तरह से देखो, इस तरह से आपको लगा देनी। उसके बाद सिंपली आपको ये जो बोल्ट है वो आपको धीमे धीमे कस देना है। अगर आप चाहे तो इसको भी घुमा सकते हैं, कैसे भी करके आपको जो ये बोल्ट जो है नीचे वाला फिटिंग करना है, कसना है। इसको क्लॉकवाइज आपको जो है घुमाना है। इसको घुमाने के साथ ही आपको जो है हल्का सा दबाव बनाए रखना है। ये देखिए दोस्तों, जैसे ही मैं अब इसकी जो पोजीशन एकदम बिल्कुल टाइट हो चुकी है, अब इसको जो है आपको थोड़ी सी ताकत के साथ घुमाना होगा। तो ये देखिए दोस्तों, कितनी ही आसानी से हमने जो है बेरिंग जो बॉडी के अंदर फंसा हुआ था उसके हमने बाहर निकाल लिया है। अब देखिए दोस्तों, आपको नज़र आ रहा होगा, देखिए बोर्ड इसके अंदर जो है ये इसके अंदर फंसा हुआ है। ठीक है दोस्तों। जैसे मैं ये पत्ती को बाहर निकालूंगा, ये वाला सरफेस और मुँह है आपस में चिपक जाएगा या इकट्ठा हो जाएगा, जिससे हमारा ये जो रॉड है, ये वाली जो बोल्ट है, ये बाहर की तरफ आ जाएगा। ठीक है दोस्तों। जैसे इसको हमें निकालना है, अब इसको बाहर निकाला तो ये देखिए दोस्तों, ये आसानी से जो है बाहर आ जाएगा। इस तरह से जो है हम किसी बेरिंग को जो है आसानी से बाहर निकाल सकते हैं। आई होप दोस्तों आपको ये चीज़ समझ में आई होगी, हम कैसे कितनी आसानी से जो है किसी भी जो है बेरिंग को बॉडी में फंसा हो उसको आसानी से जो है हम बाहर निकाल सकते हैं। ठीक है दोस्तों। आपको अगर इस तरह का कोई टूल समझ में नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, और आपको अगर ये टूल परचेज़ करना हो फिर भी आप मुझे कमेंट करके कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं आपके लिए इसी तरह नए नए वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। सकते हैं कैसे भी करके आपको जो ये बोल्ट जो है नीचे वाला फिटिंग करना है, कसना है। इसको क्लॉकवाइज आपको जो है घुमाना है। इसको घुमाने के साथ ही आपको जो है हल्का सा दबाव बनाए रखना है। ये देखिए दोस्तों, जैसे ही मैं अब इसकी जो पोजीशन एकदम बिल्कुल टाइट हो चुकी है, अब इसको जो है आपको थोड़ी सी ताकत के साथ घुमाना होगा। तो ये देखिए दोस्तों, कितनी ही आसानी से हमने जो है बेरिंग जो बॉडी के अंदर फंसा हुआ था उसके हमने बाहर निकाल लिया है। अब देखिए दोस्तों, आपको नज़र आ रहा होगा,
देखिए बोर्ड इसके अंदर जो है ये इसके अंदर फंसा हुआ है। ठीक है दोस्तों, जैसे मैं ये पत्ती को बाहर निकालूंगा, ये वाला सरफेस वाला मुँह है आपस में चिपक जाएगा या इकट्ठा हो जाएगा, जिससे हमारा ये जो रॉड है, ये वाली जो बोल्ट है, ये बाहर की तरफ आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, जैसे इसको हमें निकालना है, अब इसको बाहर निकाला तो ये देखिए दोस्तों ये आसानी से जो है बाहर आ जाएगा। इस तरह से जो है हम किसी बेरिंग को जो है आसानी से बाहर निकाल सकते हैं। आई होप दोस्तों आपको ये चीज़ समझ में आई होगी, हम कैसे कितनी आसानी से जो है किसी भी जो है बेरिंग को बॉडी में फंसा हो उसको आसानी से जो है हम बाहर निकाल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आपको अगर इस तरह का कोई टूल समझ में नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, और आपको अगर ये टूल परचेज़ करना हो फिर भी आप मुझे कमेंट करके कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं आपके लिए इसी तरह नए नए वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।